हेलो एंड वेलकम टू द साइंस क्लासेस। तो हम लोग चैप्टर नंबर कर रहे थे 13th। हम लोगों ने यहाँ तक देख लिया था, है ना। ये पूरी एग्जांपल्स हम लोग कर चुके थे, ये बॉल्स वाली और ये सब। तो अभी हम लोग करेंगे वी हेयर द साउंड थ्रू आवर एयर्स। वी ऑल नो कि हम लोग अपने कानों की वजह से सुन पा रहे हैं, लेकिन कानों के अंदर ऐसा कौन सा सिस्टम है जिनकी वजह से सुन पा रहे हैं। तो चलिए अभी देखते हैं वो कौन सा सिस्टम है जिसकी वजह से हम लोग सुन पा रहे हैं। The shape of your outer part of air is like a funnel. ये तो सबको पता है ना, फनल टाइप शेप होती है हमारे कान की। And when sound enters it travels down a canal. At the end of which there is a thin stretched membrane. It is called the eardrum. तो जब भी कोई भी साउंड हमारे कान में एंटर करती है तो वो एक कैनाल के थ्रू ट्रैवल करके कहाँ तक पहुँचती है, ईयर ड्रम तक। ओके, एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन होती है। ओके, ये एक स्ट्रेच्ड मेम्ब्रेन है जिसको कि ईयर ड्रम बोला जाता है। It performs an important function to understand what the eardrum does. Let us build a thin can model. ये नहीं, तो वो बोल रहे हैं कि ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ओके, काफ़ी इम्पोर्टेंट फंक्शन परफॉर्म कर रहा है ये ईयर ड्रम हमारे कान में। ओके, so the eardrum is like a stretched rubber sheet. चलो ये देख ही लो एक बारी। तो ये क्या किया आप लोगों ने, एक कोई भी है ना प्लास्टिक और टिन का कैन लिया, दोनों तरफ से इसको पहले काट दिया और फिर एक तरफ इसके बैलून लगा दिया। ओके, बैलून को काट कर एक तरफ इसके लगा दिया, उसके ऊपर कुछ सैंड रख लो या कुछ और पार्टिकल्स रख लो और नीचे से जब बोलोगे तो ऊपर की तरफ क्या होगा, ये देखो वो सैंड पार्टिकल्स ऊपर की तरफ उठ गए, यानी कि वाइब्रेशन प्रोड्यूस हुई। ओके, तो यही काम हमारा एयर ड्रम भी कर रहा होता है। सो द एयर ड्रम इज़ लाइक अ स्ट्रेच्ड रबर शीट। वही जो बैलून वहाँ पर लगाया था उस तरह से है। द साउंड वाइब्रेशंस मेक द एयर ड्रम वाइब्रेट। द एयर ड्रम सेंड्स वाइब्रेशंस टू द इनर एयर। तो ये क्या कर रहा है फिर हमारे कान में, जब इस मेम्ब्रेन में एयर ड्रम तक हमारी आवाज़ पहुंचती है तो ये एयर ड्रम क्या कर रहा है, ये वाइब्रेशंस प्रोड्यूस कर रहा है। जो वाइब्रेशंस फिर कहाँ तक जा रही हैं, जो वाइब्रेशंस हमारे इनर ईयर तक जा रही हैं, हमारे अंदरूनी कान तक। सो फ्रॉम देयर द सिग्नल गोज टू द ब्रेन एंड दिस इज़ हाउ वी हियर। और जब हमारे अंदर के कान तक वो चली जाती है तो फिर वहाँ से वो सीधी कहाँ जा रही है, वहाँ से वो सीधी जा रही है हमारे ब्रेन को, और ब्रेन को सिग्नल चला गया मतलब हमने सुन लिया। सो इस तरह से ये पूरी प्रोसेस होती है जिससे हमको सुनाई देता है। सो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट काम किसका होता है, एयर ड्रम। ओके, ये एयर ड्रम। तो ये उन्होंने पूरी की पूरी पिक्चर दी हुई है, इसको देख लेते हैं। ये वाली देखते, ऊपर वाली नहीं, नीचे वाली। यस, तो जब यहाँ से साउंड जाएगा तो ये रहा आपका एयर ड्रम, यहाँ तक गया, यहाँ तक जाकर क्या हुआ, वाइब्रेशंस प्रोड्यूस हुई। ये वाइब्रेशंस यहाँ से इनर कान तक ट्रैवल करी, यहाँ तक। और जब इनर कान तक ट्रैवल कर जाएंगी, है ना, इनर एयर तक, अंदरूनी कान तक, तो तब क्या होगा, तब हमारे माइंड को सिग्नल चला जाएगा और हम वो चीज़ सुन लेंगे। So you have already learned in earlier classes about the oscillation motion and its time period. तो मैंने बोला आप लोगों ने oscillation motion के बारे में पढ़ा हुआ है क्या? So the number of oscillations per second is called the frequency oscillation. तो oscillation क्या है, जैसे वाइब्रेशन, टू एंड फ्रो मोशन, इसी तरह की इसको बोल दिया जाता है ऑक्सीलेशन। ओके, और एक सेकेंड में, ओके, एक सेकेंड में कितनी ज़्यादा वो ऑक्सीलेशंस होंगी उसे क्या बोल दिया जाता है, उसे बोल दिया जाता है फ्रीक्वेंसी। यानी कि एक सेकेंड का आप टाइम रखो और आपने देखा कोई चीज़ ऑक्सीलेट कर रही है तो उसकी ऑक्सीलेशंस कितनी है ना, एक सेकेंड में वो कितनी वाइब्रेशंस ले रही है, कितनी ऑक्सीलेशंस ले रही है, तो उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे फ्रीक्वेंसी। एंड फ्रीक्वेंसी को हम किसी भी, है ना, किसी भी कोई भी हमारे पास चीज़ हो उसकी कुछ ना कुछ यूनिट होती है, जैसे लेंथ की हो गई, है ना, मास की हो गई। तो फिर ऐसे ही हमारे पास फ्रीक्वेंसी के यूनिट्स कौन सी हैं, हर्ट्ज, जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं बाय दी HZ। ओके, HZ से हम लोग
हर्ट्ज को रिप्रेजेंट करते हैं। सो अ फ्रिक्वेंसी ऑफ 1 हर्ट्ज इज़ 1 ऑक्सीलेशन पर सेकेंड। तो अगर वो बोल रहे हैं कि 1 हर्ट्ज है आपकी फ्रिक्वेंसी, इसका मतलब वो एक ही ऑक्सीलेशन हो रही है 1 सेकेंड में। जितने ज़्यादा आपके हर्ट्ज होंगे, अगर 2 हैं तो फिर ऑक्सीलेशंस दो हो रही हैं। अगर वो 12 है तो वो 12 ऑक्सीलेशंस हो रही है 1 सेकेंड में हो गए। अगर 12 हर्ट्ज है, यानी कि जितने हर्ट्ज होंगे, जितनी फ्रिक्वेंसी होगी, उतनी ही ऑक्सीलेशंस हो रही होंगी। You can recognize many familiar sound without seeing the object producing them. How is it possible? तो उन्होंने बोला, वैसे तो हम लोगों ने बोला कि वाइब्रेशंस हो रही होती हैं, कई वाइब्रेशंस हम लोग देख पाते हैं, कई वाइब्रेशंस हम लोग नहीं देख पाते। तो अब वो कौन सी वाइब्रेशंस हैं, वो ऑब्जेक्ट्स जो कि आवाज़ तो कर पा रहे हैं लेकिन हमको दिखाई नहीं दे रहा कि वो आवाज़ कहाँ से कर रहे हैं, हम लोग को उनकी वाइब्रेशंस नज़र नहीं आ रही, है ना। तो कहते ये तो वो बोल रहे हैं कि ये चीज़ पॉसिबल कैसे है। सो दीज साउंड्स मस्ट बी डिफरेंट टू एनेबल यू टू रिकॉग्नाइज देम। हैव यू एवर थॉट व्हाट फैक्टर्स मेक देम डिफरेंट? तो उन्होंने बोला, आपने कभी भी सोचा कि ये किस तरह से डिफरेंट हो सकता है कि आप एक तो वाइब्रेशंस डायरेक्टली देख पा रहे हो, एक ही वाइब्रेशंस नहीं देख पा रहे हो। साउंड तो तभी प्रोड्यूस होगी जब वाइब्रेशंस होंगी, और वाइब्रेशंस कुछ टाइम पर नोटिसेबल होती हैं, कुछ टाइम पर नहीं नोटिसेबल होती। तो ये कौन सा फैक्टर है जो दोनों को अलग कर रहा है, नोटिसेबल और जो नोटिस नहीं की जा सकती उनको? एम्पलीट्यूड एंड फ्रिक्वेंसी आर 2 इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज़ ऑफ एनी साउंड। तो उन्होंने बोला हमारे पास एम्पलीट्यूड और फ्रिक्वेंसी, ये 2 फैक्टर्स हैं, ये जो 2 प्रॉपर्टीज़ हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ हैं हमारे पास साउंड की। सो कैन वी डिफ्रेंशिएट साउंड ऑन द बेसिस ऑफ देयर एम्पलीट्यूड एंड फ्रिक्वेंसीज? क्या अलग अलग कर सकते हैं? ज़रूर से कर सकते हैं, ऑफ कोर्स कर सकते हैं। तो अभी एम्पलीट्यूड के बारे में देख लेते हैं। एम्पलीट्यूड इस तरह से होता है ना, ऑक्सीलेशंस इस तरह से एम्पलीट्यूड होता है। अगर तो ये एम्पलीट्यूड, अभी देखो सॉरी, अगर तो ये एम्पलीट्यूड बहुत छोटा है, बिल्कुल इस तरह से जा रहा है, और फ्रिक्वेंसी भी बहुत ज़्यादा फास्ट है, यानी कि बिल्कुल इस तरह से इस तरह से इस तरह से, ओके, तब क्या होगा? तभी आपके लिए ये चीज़ बिल्कुल नोटिसेबल नहीं होगी, बिकॉज एक तो उसका एम्पलीट्यूड बहुत कम है, आप वाइब्रेशंस को नहीं देख पा रहे, और दूसरा उसकी फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा है, आप उसको काउंट भी नहीं कर पाओगे। फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा होने की वजह से और एम्पलीट्यूड बहुत कम होने की वजह से क्या हो रहा है, वो बिल्कुल इननोटिसेबल हो रही है। लेकिन अगर एम्पलीट्यूड बड़ा होगा तो ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा, तो उसके लिए ज़्यादा टाइम भी लगेगा, तो फ्रिक्वेंसी कम होगी इस दौरान, ओके। तो क्या होगा, वो वाइब्रेशंस हम लोगों को बिल्कुल विजिबल होंगी। So loudness and pitch. The loudness of sound depends on its amplitude. When the amplitude vibrations is large, the sound produced is loud. जब amplitude आपका ज़्यादा होगा तो जो sound produce होगा वो भी क्या होगा, वो भी ज़्यादा होगा। अगर amplitude बहुत छोटा होगा तो आपकी sound जो produce होगी वो भी काफ़ी छोटी होगी, okay? नाउ कंपेयर द साउंड ऑफ अ बेबी विद दैट ऑफ एन एडल्ट। तो एक बेबी के साउंड में और हमारे एक एडल्ट के साउंड में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। इज़ देयर एनी डिफरेंस? ऑफ कोर्स देयर आर डिफरेंसेस। सो इवन इफ 2 साउंड्स आर इक्वली लाउड, दे डिफर इन सम वे। अगर 2 कोई भी साउंड्स ले लो, वो बिल्कुल एक दूसरे को बिल्कुल आइडेंटिकल हों, है ना, साउंड में, लेकिन उनमें कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ के डिफरेंस तो होंगे ही होंगे। सिमिलर हों, आइडेंटिकल नहीं बोल सकते, सिमिलर हों, लेकिन उनमें कुछ ना कुछ तो डिफरेंसेस होंगे ही। द फ्रिक्वेंसी डिटर्मिन्स द पिच ऑफ अ साउंड। तो फ्रिक्वेंसी क्या कर रही है, जो कितनी वाइब्रेशंस हो रही 1 सेकेंड में, वो क्या डिटर्मिन कर रही है, वो डिटर्मिन कर रही है पिच ऑफ अ साउंड। इफ़ द फ्रिक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन इज़ हायर, वी सी दैट द साउंड इज़ श्रिल एंड हैज़ अ हायर पिच। अगर आपकी फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा होगी तो आपकी पिच भी काफ़ी हाई होगी, ओके, योर पिच विल ऑल्सो राइज।
if the frequency of a vibration is lower, we say the sound has a lower pitch. अगर vibrations काफ़ी कम होंगी, काफ़ी small होंगी, है ना, काफ़ी कम होंगी, तो उसकी pitch भी बहुत ज़्यादा कम होगी. So for example, a drum vibrates with a low frequency, therefore it produces a low pitch sound. तो जैसे ये बच्चा ड्रम बजा रहा है ना, तो ये ड्रम की फ्रीक्वेंसी काफ़ी स्लो है, तो क्या होगा, इसकी पिच वो काफ़ी कम होगी. ओके. On the other hand, a whistle has a high frequency and therefore produces a sound of high pitch. अभी ये बच्चा है ना विसल बजा रहा है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी बहुत ज़्यादा होगी, और फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होने की वजह से क्या होगा, इसकी पिच भी काफ़ी हाई होगी. So a bird makes a high pitch sound whereas a lion makes a low pitch roar. अगर एक पंछी है वो हाई पिच साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, लेकिन एक शेर जो है वो एक लो पिच रोर, है ना, घुर्राना, वो साउंड प्रोड्यूस कर रहा है जिसकी के पिच काफ़ी लो है, लेकिन बर्ड्स की साउंड की पिच हाई है. However, the roar of a lion is very loud while the sound of a bird is quite feeble. जबकि हमारे पास एक शेर का घुर्राने की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा होती है, जबकि एक पंछी के चहचहाट की आवाज़ काफ़ी कम होती है. So every day you hear the voices of children and adults. Do you find any difference in their voices? Of course, there are differences. Can you say that the frequency of a voice of a child is higher than that of an adult? जी बिल्कुल difference होता है इनमें. Usually the voice of a woman has a higher frequency than that of men. तो women's में क्या होता है, उनकी वॉइस की पिच काफ़ी ज़्यादा होती है बिकॉज उनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है, जबकि एक मेल की वॉइस की पिच काफ़ी कम होती है क्योंकि उनकी फ्रीक्वेंसी कम होती है. सो वी नो दैट वी हैड अ वाइब्रेटिंग बॉडी फॉर द प्रोडक्शन ऑफ अ साउंड. तो ये अभी हम लोग को पता चल ऑडिबल एंड इनऑडिबल करें. ओके, तो ये तो हम लोग को पता चल गया कि हम लोगों को साउंड की प्रोडक्शन के लिए एक वाइब्रेटिंग बॉडी चाहिए. सो कैन वी हियर द साउंड ऑफ ऑल वाइब्रेटिंग बॉडीज़. तो जितनी भी वाइब्रेटिंग बॉडीज़ है, क्या सबकी साउंड हम लोग को सुन सकते हैं? तो इन द फैक्ट इज़ दैट द साउंड्स ऑफ फ्रीक्वेंसीज लेस देन ऑफ 20 वाइब्रेशंस पर सेकेंड. यानी कि अगर तो क्या होगा, अगर फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज़ से कम होगी तो हम लोग उस आवाज़ को नहीं सुन सकते. इन द सेम वे अगर वो 20,000 हर्ट्ज़ से ज़्यादा होगी, ओके, तभी हम लोग नहीं सुन पाएंगे. तो ये क्या है, ये हमारी सुनने की रेंज है. इसके अंदर जितनी भी आवाज़ें होंगी, जितनी भी इसके अंदर जो भी फ्रीक्वेंसी होगी, है ना, इसके अंदर जितनी भी फ्रीक्वेंसीज ले लो आप, वो सभी की सभी वाइब्रेशंस के साउंड्स हम लोग सुन सकते हैं, लेकिन इससे कम और इससे ज़्यादा वो नहीं सुने जा सकते. तो रेंज क्या होगी, 20 हर्ट्ज़ से लेकर के 20,000 हर्ट्ज़ तक. ओके, ये होगी हमारे पास रेंज. यानी कि ह्यूमन एयर सिर्फ इतनी फ्रीक्वेंसी की आवाज़ों को सुन सकता है, इससे ज़्यादा, है ना, 20,000 हर्ट्ज़ से ज़्यादा और 20 हर्ट्ज़ से कम वो नहीं सुन सकता. लेकिन सिर्फ ये बात है ह्यूमन ईयर की. ओके, हमारे मनुखी कान की बात है ये. लेकिन मनुष्य कान, सॉरी मनुखी नहीं, मनुष्य के कान की बात है ये. तो अब कर रहे हैं नॉइस एंड म्यूज़िक. तो वो मैंने इसलिए बोला कि ये मनुष्य के कान की बात है ना, एक मैन के कान की बात है, बिकॉज एनिमल सुन सकते हैं. ओके, सो वी हेयर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ साउंड्स अराउंड अस. इज़ देयर साउंड ऑलवेज प्लीजिंग. तो उन्होंने बोला हमारे पास बहुत डिफरेंट टाइप के साउंड्स है, तो क्या सभी साउंड्स हम लोग को प्लीजिंग लग रहे हैं, बड़े अच्छे लग रहे हैं. सो डज अ साउंड समटाइम्स कॉज डिस्कम्फर्ट टू यू. तो उन्होंने बोला कभी किसी साउंड ने आपको डिस्कम्फर्ट किया? ऑफ कोर्स, बहुत ज़्यादा. So some sounds are pleasing to ear whereas some are not. तो कुछ हम लोग को बड़े अच्छे लगते हैं सुनने में, लेकिन कुछ बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते. So suppose a construction work. तो वो बोल रहे हैं कुछ कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा हो आपके, है ना, बिल्कुल पास ही में. तो क्या आपको वो कंस्ट्रक्शन साइट की जो साउंड आएंगे तो वो क्या आपको बड़े प्लीजिंग लगेंगे, बड़े अच्छे लगेंगे? ऑफ कोर्स नॉट, बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे, है ना.
और डू यू एन्जॉय द साउंड्स ऑफ द हॉर्न्स बाय द बसेज एंड ट्रक्स? तो बसेज और ट्रक्स के जो हॉर्न्स होते हैं उनको, वो क्या आपको प्लीज़ करेंगे आपके कानों को? बिल्कुल नहीं, दे आर इरिटेटर्स। So such unpleasant sounds are called noise. वो सभी के सभी साउंड्स जो हम लोगों को बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं ना हमारे कानों को, वो कौन से होते हैं? वो होते हैं हमारे पास noises. Okay, in a classroom if all the students speak together, तो वो भी noise होगा, जैसा आप सब लोग करते होंगे अपनी अपनी क्लास में. Okay, तो that is not irritable to you but to your teacher. आपके टीचर के लिए वो बहुत ज़्यादा नॉइस होगा. ओके, बहुत ज़्यादा अनप्लीजिंग होगा. लेकिन वहीं पर देखो जो साउंड्स म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से आ रहे हैं तो वो तो हम लोग हमारे कानों को बड़े अच्छे लग रहे हैं. दे प्लीज आवर ईयर्स एंड साउंड प्रोड्यूस्ड बाय हारमोनियम, म्यूजिकल साउंड्स है ना, तो वो हम लोग को बड़े अच्छे लग रहे हैं. फ्लूट हो गया, कोई भी है ना, मेलोडीज़, तो सबके सब हम लोग को क्या कर रहे हैं? हमारे कानों को प्लीज़ कर रहे हैं, लेकिन नॉइस नहीं कर रहे. ओके, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट कर रहे हैं. जो वो कोई भी साउंड जो आपको अच्छा ना लगे, है ना, आपको सुनने में बिल्कुल अच्छा ना लगे, वो होगा आपके लिए नॉइस. और जो आपको अच्छा लगे वो तो आपके लिए साउंड ही होगा. सो यू ऑलरेडी नो अबाउट एयर पोल्यूशन. सो नॉइस पोल्यूशन करने जा रहे हैं. हम लोग को पता है ना, वायु पोल्यूशन, वायु प्रदूषण. या so the presence of unwanted gases and particles in air is called air pollution. तो जो unwanted particles हमारी एयर में आ चुके हैं उनकी वजह से एयर पोल्यूशन हो रहा है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं एयर पोल्यूशन है. Similarly the presence of एक्सेसिव और अनवांटेड साउंड्स, तो सेम वे में बहुत सारे साउंड्स जो कि अनडिज़ायरेबल हैं, बिल्कुल अनप्लीसेंट है, हमारे एनवायरनमेंट में एंटर कर चुके हैं, तो वो क्या है? वो है नॉइस पोल्यूशन. जैसे कि व्हीकल्स ले लो, है ना, पटाखे यूज़ कर रहे हो वो ले लो, मशीन्स, लाउड स्पीकर्स, ये सब क्या कर रहे हैं? ये सब के सब हमारे पास क्या कर रहे हैं? ये सारे के सारे हमारे पास नॉइस पोल्यूशन को प्रोड्यूस कर रहे हैं. सो व्हाट आर द हार्म्स ऑफ द नॉइस पोल्यूशन? सो लैक ऑफ स्लीप, है ना, नींद नहीं आना, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम यानी कि ब्लड प्रेशर हाई जाने की प्रॉब्लम, हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम, एंजाइटी की प्रॉब्लम एंड मैनी मोर हेल्थ डिसऑर्डर्स may be caused by the noise pollution. A person who is exposed to a loud sound continuously may get temporary or even permanent impairment of hearing. तो उन्होंने बोला ऐसा भी हो सकता है बहुत ज़्यादा समय तक आप नॉइस पोल्यूशन में रह रहे हो तो आपको सुनना ही बंद हो जाए, पार्शली और कम्प्लीटली हो सकता है. सो द मेजर्स टू लिमिट द नॉइस पोल्यूशन, तो कुछ हम लोग को स्टेप्स लेने भी पड़ेंगे नॉइस पोल्यूशन को कम करने के लिए, है ना. टू कंट्रोल वी मस्ट कंट्रोल द सोर्सेज ऑफ नॉइस. तो नॉइस पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए हम लोगों को नॉइस के सोर्सेज को कंट्रोल करना पड़ेगा. So for this, the silencing devices must be installed in the aircraft engine, the transport vehicles, industrial machines and home appliances. तो हम लोग को जितने भी नॉइस सोर्सेज हैं सबके ऊपर एक साइलेंसर डिवाइस लगानी चाहिए. जैसे कि हमारे पास ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हो गए, उनमें इंडस्ट्रियल मशीन्स हो गई, होम अप्लायंसेस हो गए, सब में. हाउ कैन द नॉइस पोल्यूशन बी कंट्रोल्ड इन अ रेजिडेंशियल एरिया? तो उन्होंने बोला नॉइस पोल्यूशन को एक रेजिडेंशियल एरिया में किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है. ऑल नॉइसी ऑपरेशंस मस्ट बी कंडक्टेड अवे फ्रॉम एनी रेजिडेंशियल एरिया. तो उन्होंने बोला रेजिडेंशियल एरिया में नॉइस पोल्यूशन को कम करने के लिए क्या करना चाहिए कि जितने भी इंडस्ट्रियल वर्क हों, जितने भी नॉइसी ऑपरेशंस हों, वो सब के सब हमें क्या करने चाहिए? रेजिडेंशियल एरिया से दूर रखने चाहिए. तो इंडस्ट्रीज़ को भी रेजिडेंशियल एरिया से काफ़ी दूर रखना चाहिए ताकि जो इंडस्ट्रियल नॉइस हो वो रेजिडेंशियल एरिया तक ना पहुंच पाए. द यूज़ ऑफ ऑटोमोबाइल हॉर्न्स शुड बी मिनिमाइज्ड. सो ऑटोमोबाइल हॉर्न्स की जो हमारे पास यूजेस है उसको बिल्कुल मिनिमाइज कर देना चाहिए. टीवी एंड म्यूज़िक सिस्टम शुड बी रन एट अ लो वॉल्यूम. तो टीवी की और म्यूज़िक की आवाज़ हम लोग को बहुत ज़्यादा कम रखनी चाहिए ताकि वो नॉइस प्रोड्यूस ना कर पाए. The trees must be planted along the roads and around buildings to cut down on the sounds reaching the residents, thus reducing the harmful effect of noise pollution. तो हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ भी
लगाने चाहिए। ट्रीज़ हम लोग के एयर पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, यानी कि ट्रीज़ तो अल्टीमेट सोल्यूशन है हर एक प्रॉब्लम का। ओके, ये नॉइज़ को भी काफ़ी हद तक एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसलिए हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ उगाने चाहिए अपने रोड के साइड्स पर, ताकि जो व्हीकल्स का इतना ज़्यादा नॉइज़ है उसको कम किया जा सके। और वो रेजिडेंशियल एरिया में भी उगाने चाहिए, ताकि रेजिडेंशियल एरिया में रेजिडेंट्स जो हैं उनको नॉइज़ पोल्यूशन का सामना ना करना पड़े। तो ये हमारा चैप्टर हो गया कंप्लीट। हम लोगों ने इसमें देखा एम्पलीट्यूड, एयर ड्रम, फ्रीक्वेंसी, हर्ट्ज, है ना। हर्ट्ज क्या है? हर्ट्ज यूनिट्स है फ्रीक्वेंसीज के, लार्निक्स, लाउडनेस, नॉइस, ऑक्सीलेशन, पिच। जितनी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी उतनी पिच हाई होगी। द टाइम पीरियड, है ना, एक पर्टिकुलर टाइम स्पैन, द वाइब्रेशन, वॉइस बॉक्स एंड विंड पाइप, ये सब हम लोगों ने देखा। और यहाँ पर कुछ, है ना, तो कुछ चीज़ें दी हुई होती हैं जो कि आप लोग को ज़रूर से पता होनी चाहिए इस चैप्टर के बारे में। ओके, ये मान लो कि आप चैप्टर एट अ ग्लांस अगर देखना चाहोगे तो वो ये चीज़ होती है, ये आप लोग को ज़रूर से पता होनी चाहिए, तो ये ज़रूर से पढ़िएगा। सो चैप्टर 13 कंप्लीट हो गया। कल हम लोग चैप्टर नंबर 14 स्टार्ट करेंगे। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। लाइक एंड शेयर द वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द साइंस क्लासेस।